माशाल्लाह दोस्तों, बेहतरीन आवाज़ नर तीतर है। ये सीटी पर बोलता है दोस्तों। खूबसूरत आवाज़ है इसकी। अभी ऊपर बाज घूम रहे हैं, ये लहरा रहा है दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बढ़िया शुक्रिया। आप मेरे चैनल पर आए और वीडियो देखा, बड़ी मेहरबानी दोस्त। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेहरबानी करके सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये सीटी पर है। खूबसूरत आवाज़ माशाल्लाह। बगड़ा तीतर, देसी तीतर। दोस्त बड़ी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ आप दोस्तों के लिए। काफ़ी दोस्त कहते हैं दोस्त आपका वीडियो बहुत अच्छा है, डेली अपलोड किया करो। बड़ी मेहरबानी दोस्तों वीडियो देखने की। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आएगी और ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त दोस्तों। मेरे ऐसे ही आप वीडियो देखते रहेंगे, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी दोस्तों। आखिर में आपको बोली सुनाऊंगा।